हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है बाइक ज्ञान कोर्स में। एक्टिवा 6G का मेन स्टैंड जाम हो जाता है, फिर केसिंग टूट जाती है। उसके लिए सबसे सरल टेक्निक हमारे पास है। ऐसी एक स्प्रिंग लीजिए और इस स्प्रिंग को इस शाफ्ट में लगा दीजिए, क्योंकि ये शाफ्ट जब जाम हो जाता है तो शाफ्ट निकलता भी नहीं है, जब बगैर काटे निकलेगा नहीं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।